इस वायरल वीडियो में ये फ्लेमिंगो दूसरे फ्लेमिंगो का सर फाड़ देता है और इस बच्चे को लिटरली खून ही पिला देते हैं, जो देखकर मजा ही आ जाता है। ऐसा अगर तुम्हें लगता है तो मुबारक हो, तुम्हारा लंबा लंबा कट चुका है। ये क्या बात करता है यार। दरअसल बात ये है कि पेरेंट फ्लेमिंगो के डाइजेस्टिव ट्रैक में ये रेड क्रॉप मिल्क पाया जाता है। आसान भाषा में बोले तो ये लाल लाल फ्लेमिंगोस का लाल लाल दूध है, जो कि माँ और बाप दोनों फ्लेमिंगोस के पेट में बनता है और ये अपना दूध उल्टी करके अपने बच्चों को कुछ इस एंगल से पिला देते हैं। और उसी तरह तुम भी जरा उस एंगल से सब्सक्राइब कर दो।